नमस्कार, मैं हूं मोहित राज और आज मैं आपके सामने रामधारी सिंह दिनकर की एक बड़ी खूबसूरत कविता लोहे के पेड़ हरे होंगे को पढ़ने जा रहा हूं। हिंदी जानने वाला हर शख्स रामधारी सिंह दिनकर जी के नाम से परिचित जरूर होगा। वो आज़ादी से पहले एक विद्रोही कवि, विप्लवी कवि, अग्निधर्मा कवि के रूप में जाने गए और आज़ादी के बाद राष्ट्र कवि के नाम से पूरा देश उन्हें जानता है। उनकी एक तरफ कविताओं में जहाँ ओज है, विद्रोह है, आक्रोश और क्रांति की ज्वाला दिखती है, वहीं जब वो श्रृंगार लिखते हैं तो उर्वशी जैसी महान रचना हमारे सामने आती है। प्रस्तुत कविता लोहे के पेड़ हरे होंगे वर्ष 1951 में लिखी गई कविता है, जो उनके संग्रह धूप और धुआं में संकलित है और आशावादिता का संदेश देती है। यह कविता जीवन में उष्मा और जीवन की ऊर्जा का संदेश देती है। तो आइए सुनते हैं ये सुंदर सी कविता लोहे के पेड़ हरे होंगे। लोहे के पेड़ हरे होंगे तू गान प्रेम का गाता चल, नम होगी ये मिट्टी जरूर आंसू के कण बरसाता चल। सिसकियों और चित्कारों से जितना भी हो आकाश भरा, कंकालों का हो ढेर खप्परों से चाहे हो पटी धरा। आशा के स्वर का भार पवन को लेकिन लेना ही होगा, जीवित सपनों के लिए मार्ग मुर्दों को देना ही होगा। रंगों के सातों घट उड़ेल यह अंधियारी रंग जाएगी, उषा को सत्य बनाने को जावक नभ पर छितराता चल। आदर्शों से आदर्श भिड़े प्रज्ञा पर टूट रही, प्रतिमा से लड़ती है धरती की किस्मत फूट रही। आवर्तों का है विषम जाल निरुपाय बुद्धि चकराती है, विज्ञान यान पर चढ़ी हुई सभ्यता डूबने जाती है। जब मस्तिष्क जयी होता संसार ज्ञान से चलता है, शीतलता की है राह हृदय तो यह संवाद सुनाता चल। सूरज है जग का बुझा चंद्रमा मलिन सा लगता है, सबकी कोशिश बेकार हुई आलोक न इनका जगता है। इन मलिन ग्रहों के प्राणों में कोई नवीन आभा भर दे, जादूगर अपने दर्पण पर घिसकर इनको ताजा कर दे। दीपक के जलते प्राण दिवाली तभी सुहावन होती है, रोशनी जगत को देने को अपनी अस्थियां जलाता चल। क्या उन्हें देख विस्मित होना जो है अलमस्त बहारों में, फूलों को जो है गूंथ रहे सोने चांदी के तारों में। मानवता का तू विप्र गंध छाया का आदि पुजारी है, वेदना पुत्र तू तो केवल जलने भर का अधिकारी है। ले बड़ी खुशी से उठा सरोवर में जो हंसता चांद मिले, दर्पण में रचकर फूल मगर उसका भी मोल चुकाता चल। काया की कितनी धूमधाम दो रोज चमक बुझ जाती है, छाया पीती पीयूष मृत्यु के ऊपर ध्वजा उड़ाती है। लेने दो जग को उसे ताल पर जो काल हंस मचलता है, तेरा मराल जग के दर्पण में नीचे नीचे चलता है। कनकाब धूल झर जाएगी वे रंग कभी उड़ जाएंगे, सौरभ है केवल सार उसे तू सबके लिए जुगाता चल। क्या अपनी उनसे होड़ अमरता की जिनको पहचान नहीं, छाया से परिचय नहीं गंध के जग का जिनको ज्ञान नहीं। जो चतुर चांद का रस निचोड़ प्यालों में ढाला करते हैं, भट्टियाँ चढ़ाकर फूलों से जो इत्र निकाला करते हैं। ये भी जाएंगे कभी मगर आधी मनुष्यता वालों पर, जैसे मुस्काता आया है वैसे अब भी मुस्काता चल। सभ्यता अंग पर छत कराल यह अर्थ मानवों का बल है, हम रोकर भरते उसे हमारी आंखों में गंगा जल है। शूली पर चढ़ा मसीहा को वो फूले नहीं समाते हैं, हम सब को जीवित करने को छायापुर में ले जाते हैं। भीगी चांदनियों में जीता जो कठिन धूप में मरता है,
उजियाली से पीड़ित नर के मन में गोधुली बसाता चल। यह देख नई लीला उनकी, फिर उनने बड़ा कमाल किया। गांधी के लोहू से सारे भारत सागर को लाल किया। जी उठे राम, जी उठे कृष्ण, भारत की मिट्टी रोती है। क्या हुआ कि प्यारे गांधी की यह लाश न जिंदा होती है। तलवार मारती जिन्हें बांसुरी उन्हें नया जीवन देती। जीवनी शक्ति के अभिमानी यह भी कमाल दिखलाता चल। धरती के भाग हरे होंगे, भारती अमृत बरसाएगी। दिन की कराल दाहकता पर चांदनी सुशीतल छाएगी। ज्वालामुखियों के कंठों में कलकंठी का आसन होगा। जलदों से भरा गगन होगा, फूलों से भरा भुवन होगा। बेजान यंत्र विरचित गूंगी मूर्तियां एक दिन बोलेंगी। मुख खोल खोल सबके भीतर, शिल्पी तू जीभ बिठाता चल। लोहे के पेड़ हरे होंगे, तू गान प्रेम का गाता चल। नम होगी ये मिट्टी जरूर, आंसू के कण बरसाता चल। बहुत बहुत धन्यवाद।